ويستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا صدق الله العظيم. قرآن پاک کی جو آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی, گزشتہ کئی ہفتوں سے آپ اسی آیت کی روشنی میں اور اسی آیت کے ضمن میں چند باتیں سماعت فرما رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا, اور انسان بنانے کے بعد مجھے اور آپ کو ایمان کی دولت سے نوازا. تو جس طرح ایمان لانا فرض تھا, اب اسی طرح اس ایمان کی حفاظت میرے اور آپ کے لیے ضروری ہے. کہ جس ایمان کے ہم دعوے دار ہیں, جو کلمہ ہم نے پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس کلمے کے تقاضوں کو ہم پورا کر رہے ہیں کہ نہیں, جو وعدہ ہم نے اپنے رب سے کیا ہے اس وعدے پر ہم قائم ہیں یا نہیں. اور خیر القرون کے مسلمانوں کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کا جائزہ ہم نے لینا ہے, اور اس کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آیا ہم حقیقی مسلمان ہیں یا نہیں. جس طرح کا ایمان اور جس طرح کا اسلام میرا اور آپ کا رب چاہتا ہے, آیا اس طرح کا ایمان میرے اندر ہے کہ نہیں, اس طرح کے اسلام پر میں قائم ہوں یا نہیں, یہ میں نے بھی جائزہ لینا ہے اپنی زندگی کا, اور آپ سب نے لینا ہے, اور ہر کلمہ گو نے جو بھی ایمان کا دعوے دار ہے اس کو اپنے ایمان کو جانچنا ہے, اپنے ایمان کا جائزہ لینا ہے, میرا ایمان کس سطح کا ہے, کس درجے کا ایمان میرے اندر ہے. ایک طرف اللہ کا وعدہ قرآن اعلان کر رہا ہے, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, اللہ نے وعدہ کیا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو تمہیں سے ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ پھر اعمال صالح بھی کرتے رہے, پھر انہوں نے ایمان کے تقاضوں کو پورا کیا, پھر اس ایمان پر قائم رہے. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, اللہ کہتا ہے ضرور بھی ضرور میں تمہیں خلافت عطا کروں گا, ضرور بھی ضرور تمہیں غلبہ عطا کروں گا. کم استخلف الذین من قبلہم, جیسے کہ میں نے خلافت عطا کی تھی ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے. جس طرح کی تاکید پروردگار نے ان الفاظ میں بیان کی, اور تاکید کے ساتھ پروردگار یہ کہہ رہا ہے کہ میرا وعدہ تم لوگوں کے ساتھ ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ تمہارا ایمان اس درجے کا ہو, تمہارا ایمان ان لوگوں کے ایمان کی طرح ہونا چاہیے جو تم سے پہلے تھے, اور ان لوگوں کو میں نے زمین میں خلافت دی. میرا وعدہ تمہارے ساتھ بھی ہے, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَكُمْ, اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں اس زمین کا مالک بنا دوں گا, اور وہ دین جو میں نے تمہارے لیے پسند کیا ہے وہی دین غالب رہے گا. اور وہ دین کون سا ہے؟ قرآن نے اعلان کیا
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. आज के दिन हमने तुम्हारे लिए तुम्हारे दीन को मुकम्मल कर दिया है और मैंने तुम पर अपनी नियामत मुकम्मल कर ली है. वरदीतु लकुमुल इस्लाम दीना, और दीन इस्लाम को मैंने तुम्हारे लिए पसंद कर लिया है. यही दीन, जो दीन मैंने तुम्हारे लिए पसंद किया है, ये दीन गालिब आके रहेगा. दुनिया के अंदर जब कुछ हालात पेश आते हैं, कुछ वाकियात रोनमा होते हैं, तो उन हालात और उन वाकियात का मुशाहिदा करने वाले लोग दो तरह के होते हैं. एक तबका वो है जो कुरान को समझता है, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को समझता है, और दूसरा वो तबका होता है जो न कुरान समझता है न नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से वो आशना है. तो जिसके दिल के अंदर ईमान होता है, जो कुरान को पढ़ने वाला है, कुरान को समझने वाला है, वो इस बात को मानता है, वो इस बात को समझता है कि जो कुछ इस कायनात में हो रहा है, जो कुछ इस दुनिया में हो रहा है, ये अल्लाह की मशीयत से और उसकी मर्जी से हो रहा है, ये परवरदिगार की मंसूबा बंदी है, ये यूं ही नहीं हो रहा है, बल्कि इसके पीछे परवरदिगार का हाथ है, अल्लाह इस पूरे कायनात के निजाम को चला रहा है, और हालात कभी अच्छे हो रहे हैं, कभी बुरे हालात, वाकियात तरह तरह के रोनमा होते हैं. कुरान को समझने वाला, कुरान का फहम रखने वाला इस बात को मानता, उसका ईमान इस बात पर है कि ये सब कुछ रब्बुल आलमीन की मर्जी से हो रहा है, उसकी मर्जी के बगैर कुछ भी नहीं होता, क्योंकि अल्लाह का वादा है इस दीन ने गालिब आना है. हाँ यह है कि वक्ती तौर पर कुछ लोगों की छटाई होगी, कुछ लोगों को मार पड़ेगी, और फिर छटाई करने के बाद जो कुछ गिने चुने रहेंगे, जिनके दिल के अंदर ईमान होगा और उस दर्जे का ईमान होगा जिस दर्जे का ईमान अल्लाह को मतलूब है, उन लोगों को फिर सारी दुनिया पर गालिब करेगा. मेरे और आपके आका रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त मक्कतुल मुकर्रमा से निकलते हैं, मदीना तशरीफ लाए, और उसके बाद किस तरह के हालात ईमान वालों पर आए, मैं और आप उन हालात का तस्वीर भी नहीं कर सकते. ईमान वालों को अहद के मैदान में जांचा गया, बद्र में जांचा गया, खंदक में उनका इम्तिहान लिया गया, तबूक में इनका इम्तिहान लिया गया, छटाई हो गई. छटाई के बाद 8 साल का अरसा गुजरता है, सन 8 हिजरी में फातह बनकर मेरे और आपके आका रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 सिपाहियों को लेकर मक्कतुल मुकर्रमा में दाखिल हुए. अल्लाह ने दिखाया कि मेरा वादा है, लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द कमस्तखलफल्लजीना मिन क़ब्लिहिम. और ये वादा सिर्फ उस वक्त के लिए नहीं, बल्कि ये ऐलान कर दिया गया कि कयामत तक मेरा यही वादा रहेगा कि जब तक ईमान वाले ईमान पर कायम रहेंगे, जब तक ईमान वालों के अंदर ईमान उस दर्जे का होगा जिस दर्जे का ईमान अल्लाह को मतलूब है, तो गालिब यही रहेंगे. और ये दुनिया के जो हालात हैं, जो हम मुशाहिदा कर रहे हैं, और इंसान बिल्कुल नाउमीद हो गया है कि पता नहीं मुस्तकबिल में हमारा क्या बनेगा, वही बनेगा जो हमारा रब कह रहा है. ये अफसोस इस पर है कि हमने कुरान पढ़ा नहीं. हमारा रब क्या कह रहा है इन हालात के बारे में? हमारा रब कह रहा है वइजा अरदना अन नुहलिक करियतन अमरना मुतरफीहा फफसकू फीहा फहक अलैहिल कौल फदम्मरनाहुम तदमीरा. जब हम किसी बस्ती को, किसी मुल्क को, किसी इलाके को तबाह करना चाहते हैं, ये कौन कह रहा है? ये मेरा अल्लाह कह रहा है, ये हम सब का रब कह रहा है कि लोगों, जिस वक्त मेरा इरादा होता है किसी बस्ती को तबाह करने का, किसी इलाके को बर्बाद करने का, किसी मुल्क को खत्म करने का, वइदा अवदना अन नुहलिक करियतन अमरना मुतरफीहा, और एक किरात अमरना मुतरफीहा, कि हम उस मुल्क के, उस इलाके की बागडोर जालिमों के हाथ में थमा देते हैं, अय्याशों के हाथ में थमा देते हैं, कौम के सबसे घटिया और कौम के सबसे जलील किस्म के जो लोग होते हैं
उस मुल्क का इक्तदार में उन घटिया और उन जालिमों के हाथों में दे देता हूं। जब वो इक्तदार पर आ जाते हैं, इक्तदार उनके हाथ में चला जाता है, कुरान कहता है फसकू फीहा, उसके बाद उस इलाके में, उस मुल्क में, उस बस्ती में ज्यादतियां करना शुरू कर देते हैं, बगावत करना शुरू कर देते हैं, जुल्म करना शुरू कर देते हैं, जुल्म अपनी इंतहा को पहुंच जाता है। कहा कि जिस वक्त तुम ये देखो कि जुल्म इंतहा को जा रहा है, जुल्म उरूज पर जा रहा है, तो ये इशारा इस तरफ दे रहा है, ये अलामत इस चीज की है कि अब जुल्म मिटने वाला है, अब ये अंधेरा दूर होने वाला है, अब एक रोशनी आने वाली है। कुरान कह रहा है फसकू फीहा फहक अलैहिल कौल, फरमाया जब जुल्म हद से आगे बढ़ जाता है, अब हुज्जत तमाम हो जाती है, अब बात बिल्कुल पक्की हो जाती है इनके हलाकत की, फदम्मरनाहुम तदमीरा, अल्लाह कहता है उन सबको मैं तहस नहस कर देता हूं, उन सबको मैं हलाक कर देता हूं, तबाह बर्बाद कर देता हूं। ये मेरा मंसूबा होता है, ये अल्लाह का कानून है। अल्लाह कह रहा है कि जो हालात तुम्हें नजर आ रहे हैं, दुनिया जिस डगर पर जा रही है, ये यूं ही नहीं बल्कि ये अल्लाह का मंसूबा ऐसा ही है। अल्लाह ने जालिम को तबाह करना है, जुल्म को मिटाना है, अमन की बहारें लानी है। और दूसरी जगह परवरदिगार ने फरमाया कि जब मैंने अपने पैगंबरों को भेजा और उनके दुश्मनों ने और उनके मुखालिफिन ने उनके ऊपर जुल्म और सितम की इंतहा कर दी और उनसे कहने लगे लनुखरिजन्नकुम मिन अर्दिना औ लतऊदुन्न फी मिल्लतिना, हम जरूर भी जरूर तुम्हें अपनी जमीन से, अपनी बस्ती से निकाल देंगे, या तो तुम्हें अपने दीन में, अपने मजहब में, अपने आबा अजदाद के दीन में वापस आना पड़ेगा, या घर वापसी करनी पड़ेगी। अगर घर वापसी नहीं की तो हालात तुम्हारे साथ यही रहेंगे, तुम्हें यहां जीने का हक नहीं है, तुम्हें यहां से बाहर कर दिया जाएगा। ये नारा आज का नहीं है, यही नारा नमरूद का था, यही नारा कारून का था, यही नारा शद्दाद का था, यही नारा अबू जहल का था, यही नारा उतबा का था, यही नारा फिरौन का था, लनुखरिजन्नकुम मिन अर्दिना औ लतऊदुन्ना फी मिल्लतिना, भाई घर वापसी कर लो, आ जाओ अपने मजहब में वापस, वरना तुम्हें यहां रहने का हक नहीं दिया जाएगा। उन हालात में फिर अल्लाह ने क्या फैसला किया, कुरान कह रहा है औहा इलैहिम रब्बुहुम लनुहलिकन अज़्ज़ालिमीन, अल्लाह कह रहा है हमने अपने उन नबियों की तरफ, अपने उन बरगजीदा बंदों की तरफ वही की और उनको हमने तसल्ली दी, औहा इला रब्बी, फरमाया अल्लाह कह रहा है हमने उनकी तरफ वही की, हमने उनसे कहा लनुहलिकन अज़्ज़ालिमीन, जरूर भी जरूर हम जालिमों को तबाह करके रहेंगे, हलाक करके रहेंगे। ये जो तुम्हें धमकियां दे रहे हैं कि या तो अपने दीन में वापस आओ, जो तुम आबो अजदाद का दीन छोड़ चुके हो, वरना तुम्हें यहां रहने का हक नहीं है, आओ उनसे घबराने की जरूरत नहीं है, इनकी तबाही का वक्त आ चुका है। वलनुस्किनन्नकुम अल-अर्ज़ मिन बादिहिम, कहीं इनको मिटा दूंगा और इस जमीन में मैं तुम्हें आबाद करूंगा, इस जमीन में तुमको बसाऊंगा, ये वादा है मेरे और आपके रब का। अल्लाह ने कहा कि ये जो खौफ और दहशत का माहौल है, वला युबद्दिलन्नहुम मिन बाद खौफिहिम अमना, इस दहशत और इस खौफ के माहौल को मैं अमन के अंदर तब्दील कर दूंगा। जब इंसान कुरान पाक की इन आयात को पढ़ता है, जब इंसान इन आयात को समझता है, तो उम्मीद की एक किरण इंसान को नजर आती है कि नहीं, ये अंधेरा यूं ही नहीं रहेगा, ये जालिम यूं ही दन दनाते नहीं फिरेंगे, बल्कि इनको मिटना है। और किस तरह मिटेंगे, कुरान कह रहा है फमा बतत अलैहिम अस्समाउ वल अर्ज़, कि ना आसमानों में इनका कोई नाम लेने वाला, ना जमीन में इनका कोई नाम लेने वाला बाकी रहेगा, बाकी अगर रहेगा तो अल्लाह का नाम बाकी रहेगा। उसके बाद याबुदूननी ला युशरिकून बी शैआ, जब ये अंधेरा दूर होगा
और उसके बाद फिर हर तरफ तौहीद के नगमे होंगे, फिर शिर्क मिटेगा, फिर कुफ्र मिटेगा, और ये जो इस्लाम है, कुरान है, अल्लाह का नाम है, ये गालिब आकर रहेगा। हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत नकल करते हैं कि मेरे और आपके आका रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तकूनु फीकुम नबुव्वा मा शाह। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे बीच में नबुव्वत रहेगी माशा अल्लाह, जब तक अल्लाह चाहेगा, सुम्मा यरफ़ुहा इज़ा शाह, फिर अल्लाह ताला उस नबुव्वत को उठा लेगा जब वो चाहेगा। यानी इस वक्त मैं तुम्हारे बीच में मैं मौजूद हूं, जब तक मेरा रब चाहेगा मैं रहूंगा, और उसके बाद मैं दुनिया से तशरीफ ले जाऊंगा, मैं पर्दा फरमा जाऊंगा, जब मेरा रब का हुक्म आएगा, मेरा रब चाहेगा। उसके बाद फरमाया सुम्मा तकूनुल खिलाफतु अला मिन हाजिन नबुव्वा, फरमाया उसके बाद फिर खिलाफत कायम हो जाएगी, और वो खिलाफत भी बिल्कुल नबुव्वत के मुताबिक होगी, यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक होगी। जिस तरह के हालात नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में थे, जिस तरह का कानून, जिस तरह के फैसले उस वक्त किए जाते थे, फरमाया वही कानून और उसी तरह के फैसले उस वक्त भी होंगे, और उसके बाद फिर फतकून मा शाह अंतकून, जब तक अल्लाह चाहेगा ये सिलसिला चलता रहेगा, सुम्मा यरफ़ुहा इज़ा शाह, फिर अल्लाह ताला उस खिलाफत को भी उठा लेगा जब चाहेगा, सुम्मा तकून मुल्कन आदन, फरमाया फिर उसके बाद काट खा जाने वाली बादशाह तुम्हारे ऊपर मुसल्लत हो जाएगी, फिर एक वक्त तक वो रहेगी, सुम्मा तकून माशाअल्लाह, जब तक अल्लाह चाहेगा वो रहेगी, और ये बादशाह किसके पास रहेगी, मुसलमानों के पास रहेगी, लेकिन अय्याश होंगे, उनके अंदर अब वो खौफ खुदा नहीं होगा, बल्कि वो अपनी मर्जी के कानून बनाएंगे, वो कुरान को छोड़ेंगे, और फिर एक वक्त आएगा, फरमाया फिर सुम्मा तकूनु मुल्कन जबरिया, फिर जालिम तुम्हारे ऊपर मुसल्लत हो जाएंगे, फिर वो जुल्म की इंतहा करेंगे, अय्याशी आम हो जाएगी, और जुल्म की कोई इंतहा नहीं रहेगी, मजलूम चीखता रहेगा, चिल्लाता रहेगा, मजलूम की आहो भुका सुनने वाला कोई भी नहीं होगा। और उसके बाद फरमाया सुम्मा तकूनु खिलाफतुन अला मिनहाजिन नबुव्वा, उसके बाद फिर खिलाफत कायम हो जाएगी ऐन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक। इस पर मेरा और आपका ईमान है, ये जुल्म का अंधेरा दूर होगा, अमन की बहारें आएंगी, ये कुफ्र और शिर्क का अंधेरा दूर होगा, और ईमान और हिदायत की रोशनी आएगी। अल्लामा इकबाल ने जिसको कहा था, शब गुरेज़ा होगी आखिर जलवाए खुर्शीद से, इस चमन में ये चमन गूंजेगा फिर नगमाए तौहीद से, आज अगर हमें जुल्म ज्यादती ये अंधेरा कुफ्र का नजर आ रहा है। अल्लामा इकबाल ने कुरान की तर्जुमानी की और कुरान के तर्जुमान थे, उन्होंने कहा कि एक वक्त आएगा दुनिया के चप्पे चप्पे से फिर तौहीद की सदाएं गूंजेंगी। हज़रत सौबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत जिसमें हज़रत सौबान कहते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, इन्नल्लाह, अल्लाह तबारक व ताला ने जमीन और आसमान को और जमीन के तमाम कोनों को मेरे लिए समेट दिया है, फरअईतु मशारिकहा व मगारिबहा, मैंने जमीन की मशरिक और मगरिब तमाम चीजों को देख लिया है, और जहां तक मेरी निगाह गई है मैंने मशरिक को भी देखा, मैंने मगरिब को भी देखा, जमीन के उस चप्पे चप्पे पर अल्लाह तबारक व ताला मेरे इस दीन को गालिब कर देगा। ये उम्मीद हमें किसने दिलाई? ये उम्मीद हमें सादिक अल मसदूक ने, जो सबसे सच्चा है, हमें चढ़ते सूरज की तरह यकीन है, ये हालात यूं ही नहीं रहेंगे बल्कि ये हालात बदलेंगे, क्योंकि मेरा रब कह रहा है और मेरे रब की बात कभी गलत हो नहीं सकती है। इसलिए अगर हम इन हालात में जी रहे हैं, हम मायूसी के शिकार हैं, मेरे ईमानी भाइयों, मायूस होने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, ये जुल्म जितना उभरेगा उभरेगा,
इतना ये जुल्म जल्दी मिटेगा। लेकिन सवाल वही है कि मैं और आप उस वक्त कहां होंगे, हमारा शुमार किन लोगों में होगा, क्योंकि छटाई चल रही है, प्रोसेस शुरू हो चुका है। जो कमजोर है, जो सिर्फ जुबान का दावेदार है, ईमान का और ईमान के तकाजों को पूरा नहीं कर रहा है, अल्लाह उसको सबसे बाहर कर रहा है कि तेरी जरूरत नहीं है, यहां तादाद की जरूरत नहीं है, यहां 313 काफी है, मैं उन 313 के जरिए से हक को बातिल का फैसला कर दूंगा। और वो 313 गालिब आकर रहे, मेरे ईमानी भाइयों, जरूरत इस चीज की अपने सिस्टम को बदलना है, अपने आप को बदलने की कोशिश करें और उन ईमान वालों में अपना नाम दर्ज कराएं कि जिनके पास उस दर्जे का ईमान है जो ईमान अल्लाह को मतलूब है। अल्लाह तबारक व तआला मुझे भी और आपको भी पहले दर्जे के ईमान वालों में शामिल फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।